हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। थैंक यू कि आप मेरा वीडियो पसंद कर रहे हैं और आप मुझे इतना प्यार दे रहे हैं। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसी इफेक्टिव रेमेडी जिसे ना ही आपको घोलना है, ना ही आपको खाना है, ना ही कोई काढ़ा पीना है। इसे जस्ट अप्लाई करना है और आपको खांसी में मिलेगी काफ़ी राहत। स्पेशली छोटे बच्चों के लिए जो कफ थूक नहीं पाते हैं, रात को सो नहीं पाते हैं। खांसी हमें कब उठती है? जब हम सोते हैं तब हमें ज़्यादा उठती है। दिन में इतनी खांसी नहीं होती। जब हम लेटने वाली पोजीशन में होते हैं तब हमें ज्यादा खांसी होती है। तो जो छोटे बच्चे हैं 1 महीने से लेकर 2 साल तक के, जो कफ नहीं निकाल पाते हैं तो वॉमिटिंग कर देते हैं रात को खांसते खांसते। ठंडी वाली जगह पे अगर आप रहते हो, आपको रात को अगर वॉमिटिंग करे, बेड खराब हो जाता है, आपका बच्चों के कपड़े खराब हो जाते हैं, आपको चेंज कराना पड़ता है। इतनी ठंड में चेंज कराना मतलब बहुत मुश्किल काम है। मुझे पता है अभी नॉर्थ में बहुत ज्यादा ठंड हो रही है और बच्चों को बहुत खांसी की प्रॉब्लम भी हो रही है। ये एक ऐसा सॉल्यूशन है जो आपको एक बार यूज करने से ही आपको काफी राहत मिलेगा, आपको अच्छी नींद देगा, जिसकी वजह से आपकी बॉडी अच्छी तरह से रिकवर हो पाएगी, फाइट कर पाएगी इन डिजीज से। तो ट्राई कीजिए। ये मेरा ट्राइड एंड टेस्टेड वाला रेमेडी लेके आई हूँ आपके लिए। बहुत ही आसान है, इफेक्टिव है, सब फॉलो कर सकते हैं। ये जो इंग्रेडिएंट है वो एक ही इंग्रेडिएंट है जो आपके घर पे 100% अवेलेबल होगा। नहीं होगा तो केमिस्ट से लेके आइए, ये सस्ता उपाय भी है। तो जो छोटे बच्चे हैं, बूढ़े हैं, लेडीज है, जेंट्स है, कोई भी एज ग्रुप का इस रेमेडी को फॉलो कर सकता है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक भी दे दीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा मेरे चैनल को और सब्सक्राइब भी कीजिए बेल के साथ, ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो की हर नोटिफिकेशन मिल पाए। तो देर किस बात की, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सोते समय खांसी उठती है, उसे रोकने के लिए हमें चाहिए सिर्फ विक्स और विक्स वेपोरब। विक्स हम नॉर्मली अपनी छाती पर, नाक पर, गले पर या फोरहेड पे लगाते हैं ताकि हमें आराम मिले, नाक खुला रहे। बट ये विक्स वेपोरब हम इसके लिए यूज़ करेंगे खांसी को रोकने के लिए। ये बहुत ही आसान रेमेडी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। अब मैं आपको बताती हूँ इसे कब और कैसे आपको लगाना है। तो आप जिस भी पर्सन को खांसी है, बच्चे को खांसी है, बूढ़ों को खांसी है, तो उसके लिए आपके इनके तलवे पे विक्स वेपोरब लगाना होगा। विक्स वेपोरब आप लगाएंगे तो क्या होगा, आपकी बॉडी वार्म हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। तो साइंटिस्ट भी यही मानते हैं कि जब बॉडी ठंडी रहती है तो कफ और खांसी ज़्यादा उठती है। आयुर्वेद भी यही मानता है कि बॉडी ठंडी होती है तब कफ और खांसी बहुत ज़्यादा उठती है। स्पेशली रात को सोने के समय हमारे तलवे बहुत ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं। तो इसे अच्छी तरह से आप मल दीजिए, विक्स को ऊपर भी और तलवे पर भी। और आपको अगर बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप इसे ज़्यादा लगाएं ताकि आपकी बॉडी वार्म रहे। तो अच्छी तरह से उंगलियों पर भी लगाएं। अगर और बहुत ज़्यादा खांसी है जो रुक ही नहीं रही है तो आप क्या करिए, आप ऊपर की साइड भी लगाइए और जो नाखून है उसके अंदर भी थोड़ा सा भर दीजिए। अच्छी तरह से मलने के बाद आपको क्या करना है, आपको कॉटन सॉक्स लेने हैं, कोई भी सॉक्स ले सकते हैं वैसे आप। तो ये आपको फटाफट पहन लेने हैं विक्स लगाने के बाद, और ये नुस्खा आपको रात को सोने के टाइम पे ही ट्राई करना है। और जब सॉक्स पहन लेते हैं फिर आप फटाफट रज़ाई में घुस जाइए ताकि आपको आपकी बॉडी को वार्मनेस मिले, गर्म रहे आपकी बॉडी, जिससे आपको 1-2 मिनट में ही पता चलेगा कि आपकी खांसी बंद हो रही है। ये ट्राइड एंड टेस्टेड नुस्खा है मेरा और ज़रूर ट्राई कीजिए। आयुर्वेद भी यही मानता है कि बॉडी गर्म रहेगी तो खांसी नहीं उठेगी। तो बच्चों को, बूढ़ों को, सबको ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, कैसे लगा ये रेमेडी? था ना ये बहुत ही आसान और क्विक रेमेडी, 100% इफेक्टिव रिजल्ट देगा ये आपको। एक ही बार आप इसे रात को ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके फिर बताना आपको आराम मिला या नहीं मिला। 1 महीने से बच्चे से लेकर बूढ़ों तक कोई भी ये रेमेडी ट्राई कर सकता है। इतनी आसान और इफेक्टिव रेमेडी जो ट्राइड एंड टेस्टेड है। ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताएं। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे ब्यूटी एंड ब्रेन्स चैनल को। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।